एक बार एक कुत्ता एक साइकिल से बाजार जा रहा होता है। फिर वह बाजार जाकर सब्जियां खरीदता है और सब्जियां खरीदने के बाद वह साइकिल से सब्जियां लेकर घर आ जाता है। घर आकर अपनी मालकिन को सब्जियां दे देता है। फिर वह बहुत सारे कुत्तों के साथ पार्क में खेलने जाता है। उसके बाद वह पार्क में बहुत खेल कूद करते हैं। उसके बाद वह फिर स्विमिंग पूल में सारे कुत्ते मिलकर नहाने जाते हैं। स्विमिंग पूल में नहाने के बाद वह स्विमिंग पूल के बाहर बेडों पर लेटकर नारियल पानी पी रहे होते हैं। उसके बाद वह फिर सब मिलकर साइकिल से सारे कुत्ते घर लौट आते हैं और घर पर खाना खाने की योजना बनाते हैं और मिलकर फिर सारे कुत्ते बहुत सारा खाना खाते हैं। चैनल को लाइक सब्सक्राइब किया।